अच्छा, एक इशू नहीं है, लेकिन कई बार क्या होता है, फेस कैम वीडियो जो है ना उसको रिकॉर्ड, कई बार क्या फेस कैम वीडियो इसलिए नहीं रिकॉर्ड की जाती है क्योंकि उसको रिकॉर्ड करने में टाइम बहुत लगता है, और इसीलिए जो है आपको जो नॉलेज या इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको बिना फेस कैम के ही दे दी जाती है। तो चैनल को ऑथेंटिक ही समझे, जो मैं बता रहा हूँ एक्सपीरियंस के बेस पे बता रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मुझे सब कुछ पता है, लेकिन जितना मैंने दिया उसके अकॉर्डिंग जो जानता हूँ वो मैं शेयर कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे हुए। दोस्तों, आज की अपनी अपनी वीडियो जो है वो CHSL की टाइपिंग के रिगार्डिंग है, और सीजीएल का भी जैसे आपको पता है एग्जाम आने वाला है, उसमें भी टाइपिंग है, तो हो सकता है ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल हो। बाकी CHS वालों की हमेशा ही रहेगी क्योंकि उसमें वैकेंसी आती ही रहेगी। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि वैसे तो आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी बैक स्पेस हर चीज़ के रिगार्डिंग कि किस तरह होता है, कैसे कैलकुलेशन होती है, पर बेसिकली जब मैंने कैग का देना था जिसमें टाइपिंग स्पीड 50 के अराउंड मांगी जाती है, तो उसमें ये हुआ कि जब मैंने यूट्यूब पे सर्च किया तो फिर मेरे को वहाँ पे कोई एज सच वीडियोस मिली नहीं। तो ये मैंने सोचा कि इनकेस अगर मुझे देने को मौका मिलेगा तो आई विल शेयर माई एक्सपीरियंस। तो मैंने दिया है, तो बाकी बात जो है वो चलते हैं स्क्रीन पे करते हैं। तो ये देख सकते हैं आप मेरा रोल नंबर, ये आप एडमिट कार्ड में देख सकते हैं 2021 का है। उसके बाद में बात करें 6 तारीख को था, ये पहली शिफ्ट थी, और ये सेंटर का एड्रेस, और जो भी सेंटर एड्रेस है उसको हाय। और यस, तो बात करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं मेरा जो सब्जेक्ट था वो देख सकते हैं आप क्या था। ये जो सब्जेक्ट था मेरा ये इंग्लिश टाइपिंग, जो कि जिसको हम किसकी पीए की बोलते हैं, पीए की टाइपिंग, और इसको हम बोलते हैं कैग डीईओ की, और इसको हम बोलते हैं अदर देन कैग डीएसटी, जिसको ये भी डाटा एंट्री ऑपरेटर की होती है। इसमें टाइपिंग स्पीड 27-28 के करीब होती है, इसमें 50 वर्ड पर मिनट होती है, और इसमें जो होती है 35 वर्ड पर मिनट होती है। तो ये टोटल 62 मिनट्स की टाइम ड्यूरेशन थी। ये इसको आप मत देखें, ये जो मैंने पहले डाउनलोड कर लिया था एडमिट कार्ड जिसमें इंस्ट्रक्शन गलत दी हुई थी, तो यहाँ पे आप इसको करके 1750 कर लीजिए। और ये इसमें मैं अपना बताता हूँ जो फर्स्ट शिफ्ट के था, अगर कोई है फर्स्ट शिफ्ट वाला तो मैच कर सकता है। जो मेरा है ना, पीए वाले में 1758 करेक्टर बने थे, और जो डाटा एंट्री ऑपरेटर वाला था उसमें 3593 बने थे, और जो मेरे बने थे और जो ये लास्ट वाली थी इसमें 2052 बने थे। तो अगर डीएसटी जो ये कैग वाली थी इसमें 50 वर्ड पर मिनट था, अगर इसमें एक्यूरेसी मेरी मेंटेन रही तो शायद शायद मतलब हो जाए, अदरवाइज ये मेरा 8 मिनट में ही हो गया था। और बात करते हैं कि अब इतनी बात बताने से मेरे हिसाब से डाउट तो नहीं क्लियर हो गए होंगे, तो मैं बताना क्या चाहता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि होता है क्या उस दिन, खासकर जिस सेंटर पे पड़ा है, हो सकता है आगे किसी का पड़े इस एरिया में। एंट्री होगी, एंट्री बहुत स्लो है इनकी, एंट्री कराते हैं, बायोमेट्रिक कराते हैं, सीट दे देते हैं, सबको पता है ये बात। उसके बाद में क्या होता है, सीट मिलने के बाद में ही शुरू हो जाता है शोर, शोर शुरू हो जाएगा कि इसलिए कीबोर्ड चेंज कर दो। अब पता नहीं, हर जगह ज़्यादातर यही हाल रहता है क्योंकि कीबोर्ड इनके मेरे हिसाब से एसर के थे, और बहुत हार्ड कीज हो गई थी, यूज़ किए नहीं गए थे कितने सालों से, लगता था मतलब 6-6 महीने में यूज़ होगा या 3 महीने में यूज़ होगा तो कीबोर्ड ऐसे ही हो जाएंगे। शोर मचना शुरू हो गया, सर कीबोर्ड चेंज कर दो, कीबोर्ड चेंज कर दो। 2 लोग तो उठाकर पटकने लगे कीबोर्ड को, हमें लगा शायद पटक रहे हैं ऐसा, लेकिन जब ध्यान से देखा तो वो कीबोर्ड चला रहे थे इतनी जोर जोर से। तीसरा ये कि बस रिक्वेस्ट होनी शुरू हो गई, थोड़ी देर में ही आप ये समझो 40-50 के रूम में 20 से 30 लोग चिल्लाना शुरू कर दिया, जी कीबोर्ड चेंज कर दो, कीबोर्ड चेंज कर दो, कीबोर्ड चेंज कर दो। हर किसी को कीबोर्ड चेंज कराना था क्योंकि किसी की एक की नहीं प्रेस हो रही थी, किसी का कोई दिक्कत है, किसी का कोई दिक्कत है। लेकिन अब स्टाफ भी क्या करेगा, एक आदमी हो तो करेगा ही, वो पहले अपनी तरफ से करता रहा, मतलब कि हाँ कर देते हैं चेंज, चेंज कर देते हैं। लेकिन एंड मौके पर ऊपर से वो जो कीबोर्ड लेकर आए वो उनकी हालत उससे भी गई गुजरी थी, तो फायदा तो कोई हुआ नहीं, उससे बढ़िया तो पहले वाले थे। तो इतनी बात आपको समझ आ गई। उसके बाद में क्या होता है, चलो अब जब टेस्ट स्टार्ट हो गया फिर तो वो हर किसी को चुप करा कर बैठा देते हैं, वो तो कोई उसमें कोई इशू नहीं होता। तो सबसे पहले एक 10 मिनट का सैंपल चलता है,
उसके बाद 5 मिनट का गैप होता है, फिर आती है पीए की टाइपिंग 10 मिनट की, फिर 5 मिनट का गैप, फिर उसके बाद में आती है डीईओ की टाइपिंग कैग वाली की, 15 मिनट ये चलती है, फिर 5 मिनट का गैप, लास्ट में 15 मिनट की टाइपिंग फिर मिलती है किसकी, डीईओ ने अदर देन कैग। तो ये थी सारी है कि उसके बाद में एक वेरिफिकेशन होती है, कुछ उनके ही मदर नेम पूछते हैं, उसमें वो आपने भरना है और सबमिट कर देना है, मदर नेम लिखना है और आपने सबमिट कर देना है। उसके बाद में बात करते हैं, सबमिट हो गया, लेकिन इससे आपको क्या सीखने को मिला, मेरा मतलब कि इससे आपको कुछ खास पता तो लगा नहीं कि ऐसा क्या खास हो गया। तो मैं अपने एक्सपीरियंस से यही कहूँगा कि इन केस अगर जिसकी 50 वर्ड पर मिनट आ रही है उसको तो चलो 35 वाले के लिए कोई दिक्कत है ही नहीं, लेकिन जिसने वहाँ 50 वर्ड पर मिनट लानी है, जिसका डीईओ में नाम आया है कैग वाले में, तो मेरे अकॉर्डिंग उसकी घर पे 60 के करीब आनी चाहिए, 60 से प्लस ही हो तो वहां पे वो 50 ला पाएगा, वरना नहीं। और अगर कोई पीए के लिए खाली ऑप्ट कर रहा है तो 35 वर्ड पर मिनट लाने के लिए मिनिमम घर पर आप 40 कर जाएं, तब जाकर होगा कि आप एक्यूरेसी जो आपको मिलता है मिस्टेक, उतनी मिस्टेक कर आप अपने कर लाएं। एक्सेप्शन हमेशा होती हैं, यहाँ भी होंगी, कुछ 35 घर पर भी लाते थे और वहां भी 35 ला देंगे, लेकिन मैं उन लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि घर पर मेरी भी स्पीड आराम से 50 आ जाती थी, लेकिन आप देख सकते हैं कि मैं वहां पर 3593 ही टाइप कर पाया 3750 में से। तो ये आप देख सकते हैं, अगर इसको आप कैलकुलेटर से करते हैं 3593 माइनस 3750, तो ये 157 आता है, और जब इसको आप 3750 से डिवाइड करते हैं तो ये और मल्टीप्लाई करते हैं 100 से, तो ये 4.186 आता है, और हो सकता है इससे ज़्यादा भी रही हो मिस्टेक। तो ये मिस्टेक मेरी है इसके कैग के रिगार्डिंग, बाकी पीए का तो हो ही जाएगा क्योंकि वो 8 मिनट में पूरा हो गया। तो वीडियो बनाने का मकसद यही था यार कि जैसे पीए की है वैसे ही डीईओ की है, तो डीईओ के लिए कुछ स्पेशल नहीं है, बस आपको प्रैक्टिस ज़्यादा करनी, जितनी ज़्यादा हो सके 60 वर्ड पर मिनट लानी है आपको घर पर, तभी वहां पर आपका डीईओ वाली टाइपिंग क्लियर होगी। अगर 50 भी लाते हो तो एक्यूरेसी बहुत मेंटेन करनी रखनी पड़ेगी आपको कि आप जो लिख रहे हो सही लिख रहे हो। तो ये था मेन इशू, और अगर फिर भी कोई आपके डाउट बचते हैं तो बताना। रहेगी बात बैक स्पेस की, एक बड़ी दिक्कत आ रही थी हमने भी जो वीडियो देखी उसमें भी यही बताया जा रहा था कि आप एक बार इतना लिख लोगे उसके बाद आपको स्पेस ही नहीं मिलेगी, लेकिन मेरे साथ मैंने खुद देखा कि जब बाहर निकले तो मेरे 1758 थे, एक लड़का उसके 1760 थे, ऐसे ही कई बच्चे मिले जिसके 1770 भी वो टाइप करके आ गए, और मैं भी ये मानता हूँ कि 1758 के बाद भी मैं टाइप कर सकता था क्योंकि उसमें जगह बच रही थी, और अगर मैं टाइप करता तो लिखा भी जा रहा था। तो मुझे नहीं लगता शायद इन्होंने अपने में बदलाव किया हो, क्योंकि कुछ ऑथेंटिक चैनल भी है उन्होंने भी ये बात बताई थी कि टाइप नहीं होगा, लेकिन जब वहां पर हम गए तो सिचुएशन अलग निकली कि वहां टाइप हो रहा था, 1750 टाइप करने के बाद भी आराम से हो रहा था, और ऐसा स्पेस का कोई इशू नहीं था, बैक स्पेस का नहीं, सॉरी, स्पेस का जो इशू होता है कि इतने ही करेक्टर्स की जगह होती है, ऐसा कुछ नहीं था। बहुत बच्चों के 1770 भी वो टाइप करके आ गए थे। मेन दिक्कत जो आएगी वो आपको वहां पे अपना कालनेस जो आप बना के रखनी होती है वो नहीं बन पाती है, क्योंकि ठक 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 की आवाज शुरू हो जाएगी। आप जितना भी कोशिश कर लो, लेट्स सपोज हमने 3 दिए, पहला दूसरा तीसरा डीओ का भी, पहले के बाद काफी बच्चे निकल गए, लेकिन फिर भी उसके बाद में वो जो एक उस समय में होता है ना कि जल्दी करना है जल्दी करना है, वो जल्दी करने के चक्कर में ना कालनेस सारी चली जाती है, जितना मर्जी आप कंट्रोल कर लो वो ऐसी आपकी बनी रहेगी उस समय कि आप नहीं कर पाओगे, तो उस समय सिर्फ आपकी प्रैक्टिस ही काम आएगी। तो यही था, इतना इतना ही बहुत है, और वीडियो को इतना ही रखते हैं। बाकी रह गई बात, किसी को ये पूछना फुल मिस्टेक हाफ मिस्टेक, बहुत वीडियोस बनी है इसके ऊपर, मैं दोबारा वीडियो नहीं बनाना चाहता हूँ। फुल मिस्टेक हाफ मिस्टेक ही आप सर्च मारेंगे तो आपको अच्छे अच्छे चैनल, ऑथेंटिक चैनल है वो आपको इसके बारे में बता देंगे। जो जरूरी था वो यहाँ पर डीईओ की पोस्ट के लिए था। बाकी अगर आपको इसके रिगार्डिंग कुछ भी पूछना हो आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं, वीडियो को होगा तो वीडियो, नहीं तो कमेंट में आपको रिप्लाई मिल जाएगा। आज के लिए फिलहाल इतना ही है, और कुछ होगा तो आप कमेंट में बताइएगा। थैंक यू वेरी मच।